दोस्तों किचन ए जायका में आज हम बनाने जा रहे हैं चीज़ी और टेस्टी फ्राइज, जिन्हें देखकर आपके मुंह में पानी आ जाएगा। तो झटपट बनाना शुरू करते हैं। एक पैन में लीजिए मक्खन, 1 चम्मच मैदा डाल करके अच्छे से भून लीजिए। अब 250 ml मिल्क ऐड कीजिए। लीजिए हमारी हो गई है सॉस तैयार। अब इसमें हम चीज़ स्लाइस डालेंगे, थोड़ा सा गार्लिक पाउडर और नमक डाल लीजिए। डिप तैयार है। अब फ्राइज को फ्राइज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। चीज़ ग्रेट कीजिए गरम गरम फ्राइज पर और ऊपर से चीज़ी डिप डालिए और ऑरिगेनो चिली फ्लेक्स डाल के सर्व कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।